आज हम इस डेस्कटॉप पे SSD सीरीज हार्ड डिस्क लगाएंगे जो मार्केट में अवेलेबल है, और ये ऑल इन वन डेस्कटॉप हमारे पास है, जिस हमें CD-ROM की जगह ये CD-ROM आपको हटाना पड़ेगा। इधर से ये CD-ROM की जगह लगेगा। इसकी ये आटा सीरियल है और ये SSD हार्ड डिस्क है। इसके अगर हम ओपन